नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन्स हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बेस्ट कफ सिरप के बारे में। दोस्तों आज हम जानेंगे इसकी कंपनी, इसकी एमआरपी, इसके यूजेस, इसके डोज, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में आज हम बात करेंगे। मैं हूं गिरजीत साग और आप देख रहे हैं मेडिसिन्स हेल्थ टिप्स। ये मेरे हाथ में बेस्ट कफ सिरप है दोस्तों। ये 100 ml की आती है दोस्तों। सबसे पहले इसकी कंपनी की बात करें तो इसकी कंपनी, इसको बेस्टोकेम फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। इसकी एमआरपी 81 रुपये 20 पैसे है। इसके कंटेंट्स की बात करें तो इसके कंटेंट्स में डेस्ट्रो मेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, फेनिलेफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, क्लोरफेनिरामाइड मीलेट 2 mg, ये इसमें कंटेंट्स होते हैं दोस्तों। चलिए इसके यूजेस की बात करें। इस सिरप का यूज़ सूखी खांसी के लिए किया जाता है। इसके डोज की चर्चा करें तो एडल्ट इसको 10 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं, या आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद भी इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट की चर्चा करें दोस्तों तो इसके साइड इफ़ेक्ट में कभी कभी हमारे लिए ओवरडोज होने पर घबराहट होना, मतली होना, उल्टी होना, मुँह सूखना, ये इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।